इस वक्त मैं पहुंच गया हूँ चाफी रिवर और ये सारे लोग खींच रहे हैं क्रेस्टेड किंगफिशर। सामने में बैठा है, मैं थोड़ा सा जूम करके आपको दिखाता हूँ। ये इधर बैठा है क्रेस्टेड किंगफिशर, हल्का सा दिख रहे हैं, थोड़ा सा बिलर आ जा रहा है फ़ोन में। और एक बर्फ झलक आपको नदी की दिखा देते हैं। ये है नदी। और सर ये फ्लाई करके गया, देखो फ्लाई करा, अब निकल गया क्रेस्टेड किंगफिशर।